बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट तेज बढ़ शीत आज पुणी बढ़ शीत आगामी 3 दिन में 2 ରୁ 3 डिग्री सेल्सियस खसब तापमात्रा सेपटे भय बढ़ाऊँ लघुचाप पानी पारे राज्य में वर्षा तेज जाना डिटेल्स इनफर्मेशन ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ जदि पार्टी आपंकर सांगसाथी मान भिडटी को सेयार करनी जदि फ्रेंड्स आपने आमर ये चैनल नुआ ही वीडियो देखुंते पूर्व केवे भी सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखता तेज आज पुणी बढ़ शीत असह्य थंडार थर सारा ओडिशा सप्ताह हेब राज्य में प्रबल शीत जारी रही बेले गत काली राति मेघाच्छन्न आकाश जो अधिकांश स्थान में तापमात्रा 5 ରୁ 7 डिग्री पर्यंत बढ़ी जाइथिला हेले पुणी थे आज शीत बढ़ आकाशरू बादल हटिया पर पुणी विभिन्न स्थान में शीतर प्रकोप बढ़ तेज आगामी 3 दिन में 2 ରୁ 3 डिग्री सेल्सियस खसब तापमात्रा शीत सांग को किसी राज्य में किसी स्थान में तुषारपात देखा मिली 4 ରୁ 4.8 डिग्री सहित जी उदयगिरी सबुठार ठंडा सहर पलटि राउरकेला 6.7 डिग्री झारसुगुड़ा 7 डिग्री केन्दुझर 10 डिग्री संबलपुर 11.7 डिग्री बालेश्वर 11.8 डिग्री तापमात्रा रही रेकर्ड होती भुवनेश्वर 12.3 डिग्री कटक 11.4 डिग्री हीराकुद 13.1 डिग्री चांदवाली 13.6 डिग्री पारादीप 14 डिग्री गोपालपुर 15.4 डिग्री पुरी 16.5 डिग्री तापमात्रा रही रेकर्ड होती पाणीपाग केन्द्र सूचना अनुसार शनिवार राति ओडिशा उपर एक घूर्णिबलयर प्रभाव रही है प्रभाव राज्यर अधिकांश स्थान में पाग मेघाच्छन्न रही साधारणतः मेघुआ पाग जो वायुमंडल में प्रचुर जलीय बाष्प रही है तेणु यह समय तापमात्रा दृष्टान्तमूलक भाव वृद्धि घटी है तेज पाणीपाग विभाग सूचना अनुसार आज राज्य में पागरे परिवर्तन आसिब आकाश मेघमुक्त होगापर तापमात्रा पुणी ह्रास पाइब पाणीपाग केन्द्र कही परवर्ती 3 दिन मध्य राज्य में 3 ରୁ 4 डिग्री पर्यंत तापमात्रा पुणी ह्रास पाइब फल गोटे दिन विरति पर पुणी थे राज्य को शीत फेर गला सप्ताह हेबर सारा राज्य में तापमात्रा तलमय होगा सहित अनेक स्थान में शीत लहरी स्थिति सृष्टि होता राज्य में प्राय 25 सहर में तापमात्रा 10 डिग्री तले रोकवा हेतु असह्य शीत अनुभूत होता तेज ओडिशा को पुणी थराइब शीत पाणीपाग विशेषज्ञ आकलन 13 और 14 में तलमय हो पारत आसंता 13 और 14 तारीख में पुणी थराइब शीत तेज शनिवार राति शीत कमी रविवार भी शीत कम रही किंतु मंगलवार और बुधवार अभ्यंतरण उपकूल ओडिशा रे पारद पुणी तलमय हो अधिक शीत अनुभूत हो पारे बोली पाणीपाग विशेषज्ञ आकलन करछन्ति तेज सोया जलवायु और परिवेश केन्द्र निर्देशक डॉक्टर शरद साहू कहते तमिलनाडु उपकूल में सृष्टि होता लघुचाप बलय प्रभाव में जलीय बाष्प आसीथिला फल आकाश को बादल खंड खंड घेरी किंतु उत्तर पश्चिम दिगरू आसुवा ट्रफ लाइन यही बादल खंड को समुद्र को ठेली नहीं